हेलो दोस्तों। क्या सर्दी खांसी आपको भी चैन से नहीं सोने देती है? गले में जलन, बार बार खांसी और कफ जम जाना? तो अब टेंशन ख़त्म कर दीजिए। आज हम बात करेंगे बेनाड्रिल कफ सिरप के बारे में। ये खांसी को जल्दी शांत करता है, गले को आराम देता है और जमा हुआ कफ ढीला कर बाहर निकालने में बहुत जल्दी मदद करता है। 12 साल से ऊपर के लोग दिन में 2-3 बार ले सकते हैं, लेकिन वो भी डॉक्टर की सलाह के साथ। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करके बताएं आपको बेनाड्रिल सिरप कैसा लगा। चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी का बटन भी दबा दें।